लेकिन मनाली में था -4 और कुल्लू में शिमला में था -4। अभी नींद उतरी नहीं है। और मनाली में है -8 और कुल्लू में है -2। तो इस वक्त मैं हूँ कुल्लू में, सारी रात गुजारी कुल्लू के अंदर। अभी हम यहाँ से स्टार्ट होंगे मनाली के लिए। हो सकता है रास्ता साफ मिल जाए। रात हम इसी वजह से नहीं पहुँच पाए थे क्योंकि बर्फ़ पड़ रही थी और ये बर्फ़ पड़ने से रास्ता बंद हो चुका था। बाहर मैं दिखा सकता हूँ आपको और देख सकते हैं आप कुल्लू में बाहर की तरफ कितने सुंदर पहाड़, ठंड पे -2 डिग्री टेम्परेचर। तैयार चलने के लिए। I've been looking for a way out, I can't find my way now, I just need you by my side. Lately I've been thinking, baby, we could get away and never look back, never look back, never look back, no, never look back, never look back. हमारा सपना सच हुआ। उम्मीद खत्म हो गई थी मनाली जाने की, पर अब जाने तो अभी हम हैं मनाली से 2 किलोमीटर पहले और आप देख सकते हैं रास्ते पे ठंड पड़ी हुई है, बर्फ पड़ी हुई है, बर्फ। सामने सूरज चमकता हुआ और क्या बेहतरीन नज़ारा आप देख सकते हो पहाड़ों पे। और ये लिटिल लोग वॉक करते हुए हाईवे पे। तो लग रहा है कि हमारे पास कुछ खाने के लिए है। और ये सब दोस्त फोटो लेते हैं। ये हमारी प्लान। ऐसा लग रहा है जैसे कि मैं स्वर्ग में आ गया हूँ। लंबे ऊंचे पेड़ और मनाली का रास्ता, कार आती हुई। इस वक्त हम मेन मार्केट में सोलंग वैली में भी बर्फ़ जमी हुई है और इधर सारे पहाड़ आप देख सकते हो। इंडियन फ्लैग मनाली के अंदर और रास्ता लोग एंजॉय करते हुए। टेम्परेचर होगा -8 और बर्फ़ की सड़क पे मिल गया जूस हमको। ये बर्फ पिघल के ऊपर से गिरती हुई और यहाँ नीचे हम लेटे हुए। जा रहे हैं ओल्ड मनाली पैदल। मैं हमारे सोनू दोस्त से पूछूंगा। सोनू दोस्त, हाँ भाई, मनाली कैसी लगी शिमला के मुकाबले? हम कल शिमला रुके थे, वहाँ से अच्छी है बहुत ज़्यादा। बट हम
स्नोफॉल नहीं देख पाए, उसके लिए रात में रुकना पड़ेगा। वहाँ पे हमने लाइव देखी। जब ये शिमला पहुंचा तो इसने पहली बार शिमला देखी लाइव में और कहने लगा शिमला बड़ी खूबसूरत है, बहुत बढ़िया। लेकिन आज मनाली देख के शिमला भी सेकंड नंबर पे इसको सच्चाई दिख गई जिंदगी की। मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये है वाइल्ड लाइफ इंफॉर्मेशन सेंटर मनाली का। कितना प्यारा बर्फ लगी हुई है। वन्य प्राणी सूचना केंद्र। ये मेरा दोस्त ज़्यादा ही शैतान है, तो ये जो धमाल मचा रहा है इसको आप माफ़ करें। ये है सुंदर से पेड़ और इनसे बर्फ टपक टपक के नीचे आ रही है। -2 डिग्री चल रहा है, रात को हो जाता है -8 डिग्री। हम बढ़ते हुए पुरानी मनाली की तरफ। बहुत ही सुंदर नज़ारा, हाँ ठंड से भरा, बर्फ से ढके हुए होटल्स, सारे जगह है। ये है पार्क सामने और बर्फ पड़ी हुई है पार्क पे। रास्ता गांव की तरफ जाते हुए आराम से भाई, मोबाइल पे ध्यान मत दे। हाँ बना रहा हूँ। ये देखिए आप पहाड़ियाँ, ये गांव पुरानी ओल्ड मोहाली नहीं मनाली है, मोहाली नहीं मनाली। और ये गांव के बेहतरीन रास्ता देखिए आप, कितने गहरे गहरे बर्फ के गड्ढे, देखिए कितने मोटे मोटे डॉग। अब हम पहुंच चुके हैं ओल्ड मनाली की तरफ। ये नीचे ऐसे रास्ता आया, ये डॉग्स जाते हुए। तो हम पहुंच चुके हैं गांव की तरफ, थोड़ी सी दूर है। इस रास्ते से चल के पहुंच जाएंगे गांव। का मजा लेते हुए, किनारों पे जमी बर्फ, पेड़ पे जमी बर्फ, हर जगह बर्फ बर्फ है। सुंदर सी पहाड़ी बर्फ से ढकी हुई और बेहतरीन सुंदर होटल। अब बजे हैं करीबन 12 और सूरज पूरी तरह से निकलते हुए, और आप देख रहे हो पहाड़ियों के रास्ते से पूरी बर्फ पड़ी हुई होटल के ऊपर। ये आप देख सकते हो किस तरह से बर्फ पड़ी हुई है। यहाँ दिन का ये समय है तो बर्फ पड़ी हुई है पूरी तरह से। जिंदगी के मजे अभी बना लिए। हमारे दोस्त का फोन बंद हो गया बीच में, इतनी ठंड पड़ रही है। नंबर भी नहीं पता बंद हो हमारी मैगी, और इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट और चटपटा स्वाद। मिर्च बहुत ज़्यादा है, इतना ठंडा पानी है, थोड़ा सा पीना पड़ रहा है क्योंकि मैगी में मिर्च ज़्यादा है, पर पानी बहुत ठंडा। बहुत ठंडा। दोस्तों अभी आपने देखा था ओल्ड मनाली, अब हम जा रहे हैं वशिष्ठ की तरफ। वो भी यहाँ से 1.5 किलोमीटर दूर है। नदी के किनारे बहती हुई झरनों के साथ हम चलेंगे पैदल पैदल वशिष्ठ। बहुत खूबसूरत जगह मनाली में। और हमारे सोनू और सचिन बहुत ही ज़्यादा हिम्मत, एक्साइटेड, बहुत दूर से आए हैं, शिमला से आए हैं, बड़ी दूर से आए हैं, दिल्ली से आए हैं।